हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। ऑयल गरम है तो हम डालेंगे प्याज, डालेंगे टमाटर, ये कैप्सिकम, टमाटो सॉस पाउडर, पिज़्ज़ा सीजनिंग, कैप्सिकम। मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट के लिए कवर कर लेंगे। हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पनीर और इसमें डालेंगे ब्रेड को तोड़ करके। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे कुल्हड़ में शिफ्ट कर देंगे। उनके घर जाएंगे मिलने